हेलो गाइस, आज हम लोग देखने वाले हैं कि एक ऑरेंज को एक महीने के लिए वैसे ही रख दिया जाए तो उसकी हालत क्या होगी। तो चलिए गाइस देखते हैं। आप सब लोग देख सकते हो कि एक ऑरेंज ले लिया गया है और उसे कट करके रख दिया गया है। और गाइस आप सब लोग देख सकते हो डे 1 पर ही उसके ऊपर मक्खी से लगना शुरू हो गए। जैसे डे बढ़ रहे हैं वो सूखना शुरू हो गया है। और गाइस आप सब लोग देख सकते हो डे 20 पर वो पूरा सूख चुका है और डे 21 पर उसके ऊपर फंगस लगना शुरू हो गया है गाइस। और डे 30 पर तो वो पूरा सूख चुका है गाइस। और डे 35 पर तो वो पूरा ब्लैक होके पूरा सूख चुका है। आप सब लोग देख सकते हो।